Hello friends, welcome to my YouTube channel. Today we will discuss the concept of group technology. So first of all, the definition of group technology: a manufacturing philosophy in which similar parts are identified and grouped together to take the advantage of their similarities in design and production. So basically, in group technology, you have to identify the similar products. Suppose your industry is manufacturing, say, 50 different products. So those 50 different products, you can classify or you can segregate those 50 different products into similar groups. Suppose if you decide to classify those products into 5 different groups, okay? So, and each group will consist of 10 different products, okay? So now I have 5 different groups, and in each group I have 10 different products. So that each group is known as part family, okay? And how will you classify those parts into a part family? That is on the basis of its design and manufacturing. Understood? So basically, आपको क्या करना है, जैसे आपकी industry है, आपकी factory है, और वो factory में मान लो अलग-अलग 50 product तैयार हो रहे हैं, वो 50 product को आपको segregate करना है on the basis of its design and manufacturing process. Okay, so आपने decide कर लिया है कि 50 का मेरे पास पूरा set है, उसको मैंने 5 अलग-अलग group में करना है, और एक group में मान लो 10 अलग-अलग models रहने वाले हैं. आप total 50 models manufacture कर रहे हो, या 50 different types के parts आप manufacture कर रहे हो, so एक जो group है वो 10 part का बनेगा, right? और वो जो 10 part है वो similar रहेंगे in terms of its design and manufacturing process. मान लो कुछ part ऐसे है जो cylindrical shape में है, so पूरे cylindrical shape आप एक group तैयार कर सकते हो. कुछ products ऐसे है जो prismatic shape में है, जिसको length, breadth और height है, तो उसका आप एक second group तैयार कर सकते हो. So this group is nothing but part family. So similarities among the parts permit them to be classified into part family. So grouping of the part, that is nothing but the part family. Okay, in each part family, processing steps are similar. So basically, part family आपको तैयार कैसे करना है, या फिर grouping आपको कैसे करना है, जिसमें manufacturing process same होगी. जैसे एक part है, वो part को मान लो पहले आपको टर्निंग करना है, फिर मिलिंग करना है, फिर ड्रिलिंग करना है. सेकंड पार्ट है, उसमें भी आपको टर्निंग करना है, मिलिंग करना है, ड्रिलिंग करना है. सो ये दो पार्ट आप एक ग्रुप में डाल दोगे. ऐसे मान लो 10 डिफरेंट प्रोडक्ट्स है, और 10 डिफरेंट प्रोडक्ट्स में आपको पहले टर्निंग, मिलिंग और फिर ड्रिलिंग करना है. सो इसका एक पार्ट फैमिली आप तैयार कर लोगे. अब सेकंड पार्ट ऐसा है जिसमें मान लो पहले टर्निंग करना है, फिर मान लो मिलिंग करना है, फिर ग्राइंडिंग करना है, उसके बाद बोरिंग करना है, उसके बाद चैम्फरिंग करना है. सो ऐसे अगर आपके पास मान लो 10 अलग-अलग प्रोडक्ट है, उसको आप सेकंड फैमिली में रख दोगे. सो ऑन द बेसिस ऑफ डिजाइन एंड मैन्युफैक्चरिंग यू विल ग्रुप दोस पार्ट्स, एंड ग्रुपिंग ऑफ दोस पार्ट दैट इज नोन एज पार्ट फैमिली. द इंप्रूवमेंट इज टिपिकली अचीव बाय ऑर्गेनाइजिंग द प्रोडक्शन फैसिलिटीज इनटू मैन्युफैक्चरिंग सेल दैट स्पेशलाइज इन प्रोडक्शन ऑफ सर्टन पार्ट फैमिलीज. सो बेसिकली ग्रुप टेक्नोलॉजी इज क्लासिफाइड इनटू टू स्टेजेस. द फर्स्ट स्टेज इज ग्रुपिंग ऑफ पार्ट्स ऑन द बेसिस ऑफ इट्स डिजाइन एंड मैन्युफैक्चरिंग, एंड देन फॉर्मिंग द पार्ट फैमिली. दैट इज द फर्स्ट स्टेज. आफ्टर फॉर्मिंग द पार्ट फैमिली, देन यू हैव टू रीअरेंज द मशीन, and rearrangement of those machine, that is known as manufacturing cell. Okay, so ek bar aapki part family taiyar ho gayi, jaise maan lo first part family aapke paas hai, usme pehla operation turning lag raha hai, fir drilling aur fir milling. Okay, so turning karne ke liye aapko lathe machine lagne wala hai, uske baad drilling karne ke liye drilling machine, aur milling operation karne ke liye milling machine, right? So ye teen machine aap aapke shop floor se uthaoge aur uska ek cell taiyar karoge. वो सेल में सबसे पहले आप लेथ मशीन रखोगे, उसके बाद ड्रिलिंग मशीन और मिलिंग मशीन. तो जैसे वो पार्ट फैमिली आएगी, वो पर्टिकुलर सेल को विजिट करेगी, उसके ऊपर पहले टर्निंग ऑपरेशन होगा, फिर ड्रिलिंग ऑपरेशन होगा, मिलिंग ऑपरेशन होगा, एंड देन यू कैन गेट द फिनिश प्रोडक्ट और सेमी फिनिश प्रोडक्ट. ऐसे अगर सेकेंड पार्ट फैमिली है, उसके लिए आप फिर से मशीन रीअरेंज करके
सेकेंड सेल फॉर्म करोगे, तीसरे पार्ट फैमिली के लिए तीसरा सेल। ऐसे आपके पास टोटल पांच पार्ट फैमिली है, सो आपके पास पांच डिफरेंट सेल्स रहेंगे और वो जो पर्टिकुलर फैमिलीज है वो पर्टिकुलर सेल्स को विजिट करेगी। दिस इज़ नोन एज ग्रुप टेक्नोलॉजी। सो व्हाइल अप्लाइंग द ग्रुप टेक्नोलॉजी, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू ग्रुप द पार्ट्स, दैट इज़ फर्स्ट स्टेज। एंड आफ्टर ग्रुपिंग द पार्ट, द सेकेंड स्टेज इज यू हैव टू रीअरेंज द मशीन सो एज टू फॉर्म ए मैन्युफैक्चरिंग सेल। That is the concept of group technology. So group technology is nothing but a manufacturing philosophy, or it is a thought process, or it is a concept. Now we will discuss the overview of group technology. So parts in the medium production quantity ranges are usually made in batches. So basically group technology is applied to the batch production. So basically there are three types of production: job production, batch production and mass production. When you are manufacturing the product in the range of say 1 to 5 or say 5 to 10, in that case it is an example of job production. So ship manufacturing, aeroplane manufacturing, that is an example of job production. So in the year you will be manufacturing only say 5 to 10 different ships or aeroplanes. Then the next one is mass manufacturing, where you are manufacturing the same product in large quantity and when there is no any variation in the production. मतलब आप एक same product बना रहे हो बहुत सारे quantity में, उसे कहेंगे mass production. And third type is batch production, जिसमें आप अलग अलग products तैयार कर रहे हो और उसका एक batch size fix है. जैसे मान लो आप 50 different products तैयार कर रहे हो, so आपका first product है वो, उसके आपने मान लो कुछ 5000 यूनिट्स निकाल लिए, फिर आप सेकंड प्रोडक्ट आपके सिस्टम पे लगाओगे उसके कुछ 5000 प्रोडक्ट्स आप बना लोगे, देन थर्ड प्रोडक्ट उसके आप से 5000 और 10000 डिपेंडिंग ऑन योर रिक्वायरमेंट आप मैन्युफैक्चर करोगे, उसे कहेंगे बैच प्रोडक्शन। सो बेसिकली यू हैव टू अप्लाई द कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रुप टेक्नोलॉजी इन बैच प्रोडक्शन ओनली। यू कैनॉट अप्लाई ग्रुप टेक्नोलॉजी टू जॉब प्रोडक्शन बिकॉज देयर यू आर मैन्युफैक्चरिंग ओनली ए वेरी फ्यू प्रोडक्ट्स, वेयर एज इन मास मैन्युफैक्चरिंग उसमें भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि आप मास मैन्युफैक्चरिंग में ट्रांसफ़र लाइन यूज़ कर सकते हो। सो आपका प्रोडक्ट लेआउट रहेगा, वो प्रोडक्ट अलग अलग मशीन पे विजिट करेगा एंड फाइनली यू विल बी गेटिंग ए फिनिश प्रोडक्ट। सो ग्रुप टेक्नोलॉजी इज़ अप्लीकेबल टू बैच प्रोडक्शन ओनली। नाउ वॉट आर द डिसएडवांटेजेस ऑफ बैच प्रोडक्शन? डाउन टाइम फॉर चेंज ओवर। सो एज द प्रोडक्ट चेंजेस यू हैव टू डू सम चेंजेस इन योर सिस्टम। जैसे मान लो आप, आपकी मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, आपने फर्स्ट मॉडल मैन्युफैक्चर किया है, आपको मान लो 5000 पीसेस मैन्युफैक्चर करना है। अब 5000 पीसेस मैन्युफैक्चर होने के बाद आपको सेकंड मॉडल मैन्युफैक्चर करना है, उस केस में आपको सिस्टम में कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे। जैसे अगर आप मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम के लिए रोबोट यूज़ कर रहे हो तो आपको ग्रीपर चेंज करना पड़ेगा क्योंकि आपके मोबाइल का डायमेंशन चेंज हो रहा है। सो ऐसे या फिर कुछ टूल्स आपको चेंज करने पड़ेंगे। सो दिस इज़ नोन एज डाउन टाइम फॉर चेंज ओवर। सो ये चेंज करने के लिए कुछ आपको टाइम लगेगा, उस टाइम के लिए आपको प्रोडक्शन रुकवाना पड़ेगा और फिर चेंज ओवर करने पड़ेंगे, फिर आप सेकेंड मॉडल इंट्रोड्यूस करोगे, उसके कुछ रिक्वायर्ड क्वांटिटी आप मैन्युफैक्चर कर लोगे, राइट? फिर से कुछ चेंजेस होंगे सिस्टम में, देन यू कैन मैन्युफैक्चर द थर्ड मॉडल इन ए रिक्वायर्ड क्वांटिटी। देन सेकेंड डिसएडवांटेज, हाई इन्वेंटरी कैरिंग कॉस्ट। As you are manufacturing different models, so you have to carry the different inventories also. जैसे मॉडल वन में मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ तो मेरे शॉप फ्लोर पर मॉडल टू पड़ा होगा। मॉडल वन मैन्युफैक्चर होने के बाद कुछ चेंज और होंगे सिस्टम में और फिर मैं मॉडल टू इंट्रोड्यूस करूँगा। सो जब तक मॉडल वन प्रोड्यूस नहीं होता है तब तक मॉडल टू मेरे पास इन्वेंटरी है, राइट? सो दीज आर सम डिसएडवांटेजेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, सॉरी बैच मैन्युफैक्चरिंग, एंड दिस कैन बी ओवरकम विद द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ ग्रुप टेक्नोलॉजी। सो GT मिनिमाइजेज दिस डिसएडवांटेज बाय रिकॉग्नाइजिंग दैट ऑल्दो द पार्ट्स आर डिफरेंट, देयर आर ग्रुप्स ऑफ पार्ट्स दैट पजेस सिमिलैरिटीज। सो GT में क्या होगा, जैसे मॉडल वन है वो फर्स्ट सेल को जाएगा, वहाँ पे प्रोसेसिंग होगा, और मॉडल टू जो है वो सेकेंड सेल में जाएगा। सो पैरेलली यू कैन प्रोसेस मॉडल वन एज वेल एज मॉडल टू, आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। बैच प्रोडक्शन में क्या हो रहा है, जब तक मॉडल वन का प्रोडक्शन नहीं होता है तब तक आप मॉडल टू इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते हो सिस्टम में, वेयर एज इन GT यू कैन पैरेलली
process different models in your system. So that is the benefit of group technology. Now we will discuss the part families and cellular manufacturing. So GT exploits the part similarities by utilizing similar processes and tooling to produce them. So basically, GT में आप GT का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आप उसकी मैन्युफैक्चरिंग सिमिलैरिटीज़ जो है वो कैप्चर कर रहे हो, राइट? सो ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स है आपके इंडस्ट्री में जिसको सेम मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस लग रही है, मतलब सेम टूलिंग लग रहा है. सो आपको आपके सिस्टम में चेंज नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ आपको पार्ट फैमिली तैयार करना है और वो पर्टिकुलर सेल को भेजना है. अब वो पर्टिकुलर सेल में सेम टूलिंग लगेगा क्योंकि सेम मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है. Then machines are grouped into the cells, each cell specializing in the production of part family. This is called as cellular manufacturing. As you are producing the product in different cells, that is why this concept is known as cellular manufacturing. You need not to change the setup of your system. Once the part family is formed, you have to introduce that part family to your system only. Cellular manufacturing can be implemented by manual or automated method. Once the cell has formed, you can transfer the material from one machine to another into the cell, either manually or with the help of automated material handling system. When automated, the term flexible manufacturing system is often applied. So when you are using automated material handling system for transferring the material from one machine to another, then it is known as flexible manufacturing system. So, मान लो आपने एक सेल तैयार कर लिया है, वो सेल में मान लो लेथ मशीन है, मिलिंग मशीन है, ड्रिलिंग मशीन रखा हुआ है और फिर असेंबली स्टेशन है. अगर लेथ मशीन का प्रोसेस होने के बाद मैन्युअली आप पार्ट को लेके जाओगे मिलिंग मशीन में, फिर ड्रिलिंग मशीन में और फिर असेंबली स्टेशन में, एक ये ऑप्शन है. या फिर आप ऑटोमेटेड कन्वेयर्स यूज़ कर सकते हो, ऑटोमेटेड गाइडेड व्हीकल्स आप यूज़ कर सकते हो. सो अगर इफ़ यू आर यूजिंग ऑटोमेटेड मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम, देन इट इज़ नोन एज फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम. नाउ व्हेन टू यूज जीटी एंड सेलुलर मैन्युफैक्चरिंग, दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. सो इफ बैच प्रोडक्शन इज देयर, इन दैट केस यू कैन अप्लाई group technology and cellular manufacturing. So the plant currently uses traditional batch production and a process type of layout. This results in much material handling effort, high inventory process and long term manufacturing lead time. The part can be grouped into part families, a necessary condition to apply the group technology. Each machine cell is designed to produce a given part family or limited collection of part families, so it must be possible to group the parts made in plant into families. So basically, you can apply the concept of group technology in process layout. Process layout yane, sabse pehle we will understand the process layout. Process layout yane, the arrangement of machine on the basis of its process. Jaise turning process hai, सो टर्निंग प्रोसेस के लिए आपको लेथ मशीन लगने वाला है. सो आपने एक शॉप में पूरे लेथ मशीन रख दिए. उसके बाद मिलिंग प्रोसेस है, सो मिलिंग प्रोसेस करने के लिए मिलिंग मशीन की रिक्वायरमेंट है. सो इन सेकेंड शॉप देयर आर मिलिंग मशीन. आफ्टर दैट से ग्राइंडिंग प्रोसेस, फॉर ग्राइंडिंग प्रोसेस ग्राइंडिंग मशीन्स आर रिक्वायर्ड. सो इन थर्ड शॉप यू विल प्लेस ग्राइंडिंग मशीन्स. आफ्टर दैट सपोज वेल्डिंग प्रोसेस इज देयर, सो यू विल प्लेस ऑल द वेल्डिंग मशीन्स एट योर शॉप फ्लोर. सो आपने अलग अलग शॉप में अलग अलग मशीन्स रखी हुई है. फर्स्ट शॉप में मान लो लेथ मशीन है, सेकंड में मिलिंग है, थर्ड में ड्रिलिंग है, फोर्थ में वेल्डिंग है. दिस इज़ नोन एज प्रोसेस लेआउट. सो अगर ऐसे प्रोसेस लेआउट आपके इंडस्ट्री में है, हियर यू कैन अप्लाई द कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रुप टेक्नोलॉजी. सो उसका बेनिफिट ये होगा, दिस रिजल्ट्स इन मच मटेरियल हैंडलिंग एफर्ट, देन हाई इन प्रोसेस इन्वेंटरी, लॉन्ग टर्म मैन्युफैक्चरिंग लीड. अगर आपका प्रोसेस टाइप ऑफ लेआउट है, सो आपका मटेरियल हैंडलिंग ज़्यादा होगा. सेकेंड थिंग, इन्वेंटरी ज़्यादा होंगी और आपको मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए टाइम भी ज़्यादा लगेगा. नाउ प्रॉब्लम्स इन इम्प्लीमेंटिंग ग्रुप टेक्नोलॉजी. सो ग्रुप टेक्नोलॉजी हैज़ ए डिफरेंट एडवांटेज, बट यू हैव टू फेस इनिशियल प्रॉब्लम्स व्हाइल इम्प्लीमेंटिंग द ग्रुप टेक्नोलॉजी. Identifying the part families. So first of all, you have to group those parts into a part family.
वो सबसे पहली स्टेज है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया था, आपकी इंडस्ट्री 50 डिफरेंट पार्ट्स या प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर कर रही है, सो सबसे पहले आपको पार्ट फैमिली तैयार करनी पड़ेगी। सो रिव्यूइंग ऑल द पार्ट्स मेड इन द प्लांट एंड ग्रुपिंग देम इनटू पार्ट फैमिलीज इज़ ए सब्सटेंशियल टास्क। सो सबसे पहले आपको पार्ट फैमिली तैयार करना है, वो फर्स्ट प्रॉब्लम है। देन रीअरेंजिंग द प्रोडक्शन मशीन इनटू जीटी सेल, इट इज़ अ टाइम कंज्यूमिंग एंड कॉस्टली टू फिजिकली रीअरेंज द मशीन्स इनटू सेल एंड द मशीन्स आर नॉट प्रोड्यूसिंग ड्यूरिंग द चेंज ओवर। सो वंस द पार्ट फैमिली इज़ फॉर्म, यू हैव टू रीअरेंज द मशीन। अब आप इमेजिन कर लो कि आप एक इंडस्ट्री में काम कर रहे हो जहाँ पे प्रोसेस लेआउट है, सब मशीन इंस्टॉल की है ऑलरेडी, आपको वो मशीन वहाँ से निकालना है और अलग अलग सेल में उसे रखते जाना है, वो सेकेंड प्रॉब्लम है। ओके, सो दैट इज़ ऑल्सो ए टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस, काफ़ी टाइम लगेगा आपको मशीन को शिफ्ट करना एक जगह से दूसरे जगह। सेकेंड थिंग, इट इज़ ए कॉस्टली प्रोसेस बिकॉज जैसे मान लो बहुत बड़ी मशीन्स इंडस्ट्री में होती है, सो यू विल रिक्वायर अ क्रेन टू रीअरेंज दोज मशीन इनटू ए सेल। ओके, एंड अगेन जब आप ये रीअरेंजमेंट कर रहे हो तब आपका प्रोडक्शन जो है वो आपको स्टॉप करना पड़ेगा, राइट? सो दीज आर टू बेसिक प्रॉब्लम्स इन इम्प्लीमेंटिंग द जीटी, दैट इज़ आइडेंटिफाइंग द पार्ट फैमिलीज एंड सेकेंड वन इज रीअरेंजिंग द प्रोडक्शन मशीन इनटू जीटी सेल। नाउ वी विल डिस्कस व्हाट एग्जैक्टली द पार्ट फैमिली। सो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस पार्ट फैमिली इज नथिंग बट ग्रुपिंग ऑफ पार्ट। ओके, सो इट्स डेफिनेशन इज ए कलेक्शन ऑफ पार्ट दैट पजेस सिमिलरिटीज इन ज्योमेट्रिक शेप एंड साइज और इन द प्रोसेसिंग स्टेप यूज इन देयर मैन्युफैक्चर। सो पार्ट फैमिली इज नथिंग बट ए कलेक्शन ऑफ पार्ट्स विच इज़ हैविंग सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स इन टर्म्स ऑफ इट्स डिज़ाइन और मैन्युफैक्चरिंग। पार्ट फैमिलीज आर ए सेंट्रल फीचर ऑफ ग्रुप टेक्नोलॉजी, देर आर ऑलवेज डिफरेंसेस अमंग द पार्ट्स इन ए पार्ट फैमिली। सो पार्ट फैमिली यानी क्या, वो पार्ट्स सिमिलर रहेंगे, एग्जैक्टली सेम नहीं रहेंगे, वो सिमिलर रहेंगे, उसमें कुछ डिसिमिलरिटीज रह सकती है, बट द डिसिमिलरिटीज आर क्लोज इनफ दैट द पार्ट्स कैन बी ग्रुप इन टू सेम फैमिली। भले उसमें डिसिमिलरिटी है फिर भी आप उसे एक ग्रुप में रीअरेंज कर सकते हो, दैट इज़ नोन एज पार्ट फैमिली। नाउ हियर यू कैन सी टू डिफरेंट पार्ट्स, सो नाउ दिस टू डिफरेंट पार्ट कैन बी क्लासिफाइड इनटू ए सिंगल पार्ट फैमिली। ओके, सो द टू पार्ट्स आर आइडेंटिकल इन शेप एंड साइज बट क्वाइट डिफरेंट इन मैन्युफैक्चरिंग। अब ये पार्ट दिखने में तो सेम है लेकिन इसकी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस डिफरेंट है। Why it is different? Because the requirement of first part is 10 lakh units per year, tolerance is plus minus 0.010 inches and its material is 1015 CR steel, nickel plate. Okay? Second part ki requirement hai 100 units per year, tolerance is plus minus 0.001 inch and the material is 18.8 stainless steel. So as the material changes, there may be a different manufacturing process. Again, the requirement is also different. So though they are similar in terms of its design, but it is dissimilar in terms of its manufacturing. Now here, these 10 different parts you can identify into a single part family. Okay, so 10 parts are different in size, shape and material but quite similar in terms of its manufacturing. Here you can see on the screen the 10 different products. They are dissimilar in terms of its shape. Okay, but they can be grouped into a single part family because the manufacturing process is same. All the parts, they are cylindrical. That means you will be require lathe machine to process those part. So on the basis of this, you can group those part into a single part family. Then all the parts are machined from a cylindrical stock by turning. Some parts require drilling and or milling. So mostly जो है पूरे parts जो है वो cylindrical है. So सबको process करने के लिए आपको lathe machine की requirement होंगी. कुछ part में hole है, that you can do on drilling machine, right? और कुछ में जो है milling machine की भी requirement है. जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जो पोर्शन है ये आपको मिल करना पड़ेगा, राइट? सो दिस पार्ट यू कैन रीअरेंज इनटू ए सिंगल पार्ट फैमिली। नाउ वी विल डिस्कस द ट्रेडिशनल प्रोसेस लेआउट। यहाँ से आपको ग्रुप टेक्नोलॉजी का कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर होगा। सो दिस इज़ एन एग्जांपल ऑफ ट्रेडिशनल प्रोसेस लेआउट।
मटेरियल जो है यहाँ से एंटर कर रहा है, राइट, शिपिंग एंड रिसीविंग. सो आपका रॉ मटेरियल यहाँ से एंटर करेगा, इस एंड से मटेरियल एंटर करेगा. अब मान लो कोई प्रोडक्ट है, उसमें टर्निंग लग रहा है पहले, फिर मिलिंग लग रहा है, फिर ड्रिलिंग, उसके बाद ग्राइंडिंग और फिर असेंबली, और फाइनली ये सारी प्रोसेस करने के बाद आपको फिनिश प्रोडक्ट इसी एंड पे मिलेगा. अब कोई सेकेंड पार्ट है, उसमें मान लो मिलिंग लग रहा है, फिर ड्रिलिंग लग रहा है, ओके, सिर्फ दो ही ऑपरेशन लग रहे हैं, ये दो ऑपरेशन होने के बाद वो पार्ट वापस आ रहा है, राइट. अब कोई थर्ड प्रोसेस है जिसमें मान लो टर्निंग लग रहा है, टर्निंग के बाद डायरेक्टली ग्राइंडिंग लग रहा है, फिर वो असेंबल हो रहा है और फिर आप रिसीव कर रहे हो, ओके. अब इस केस में क्या हो रहा है, जो पहला पार्ट था, पहले में मिलिंग ड्रिलिंग लग रहा है, सो अननेसेसरी उसको रिसीविंग एंड से मिलिंग शॉप तक जाना पड़ेगा. भले डायग्राम में ये पूरे शॉप आपको बहुत क्लोज दिख रहे, लेकिन एक्चुअल इंडस्ट्री में ये शॉप्स काफ़ी दूर होंगे. सो रिसीविंग एंड से वो मटेरियल जाएगा मिलिंग शॉप में, फिर जाएगा ड्रिलिंग शॉप में, और फिर से वापस आएगा रिसीविंग एंड पे, ओके, जहाँ से वो शिपिंग होगा. देन सेकेंड जो है, उसमें अपन ने अज्यूम किया था कि सिर्फ ड्रिलिंग लग रहा है, मिलिंग ड्रिलिंग लग रहा है, सो मिलिंग शॉप में जाएगा, ड्रिलिंग में जाएगा और फिर से वापस आएगा. थर्ड में मान लो टर्निंग लग रहा है, फिर ड्रिलिंग लग रहा है और फिर असेंबली हो रहा है, मतलब भले उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, फिर भी उसे एक्सेसिव ट्रैवल करना पड़ रहा है. अगर ये शॉप्स इंटरकनेक्टेड है तो एक शॉप से मटेरियल दूसरे शॉप में जाएगा. जैसे कोई प्रोडक्ट है, उसमें मान लो मिलिंग नहीं लग रहा है, ड्रिलिंग लग रहा है, बट अननेसेसरी इट हैज़ टू ट्रैवल टू थ्रू मिलिंग शॉप टू ड्रिलिंग शॉप, ओके. दिस इज़ नोन एज प्रोसेस लेआउट, बिकॉज द मशीन्स आर अरेंज ऑन द बेसिस ऑफ इट्स प्रोसेस. जैसे फर्स्ट प्रोसेस है टर्निंग, सो टर्निंग में आपने पूरी लेथ मशीन लगा दी. सेकेंड प्रोसेस इज मिलिंग, सो ऑल मिलिंग मशीन्स आर देयर. आफ्टर द ड्रिलिंग मशीन, देन ग्राइंडिंग मशीन एंड देन असेंबली मशीन. दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ ट्रेडिशनल प्रोसेस लेआउट. नाउ वी विल डिस्कस द लेआउट ऑफ ग्रुप टेक्नोलॉजी. नाउ दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ ग्रुप टेक्नोलॉजी एंड दिस इज नोन एज सेलुलर लेआउट, ओके. सो ईच सेल स्पेशलाइज इन प्रोड्यूसिंग वन और ए लिमिटेड नंबर ऑफ पार्ट फैमिलीज. सो सबसे पहले आप इमेजिन कर लो कि आपने पार्ट फैमिली तैयार कर ली है. सो फर्स्ट पार्ट फैमिली के लिए रिक्वायरमेंट है टर्निंग, मिलिंग, ड्रिलिंग एंड असेंबली, राइट. सो वो जो फर्स्ट पार्ट फैमिली है वो विजिट करेंगी टर्निंग मशीन को, राइट. ये पार्ट फैमिली यहाँ से आई, फर्स्ट वो विजिट करेंगी टर्निंग मशीन को, देन इट विल विजिट टू मिलिंग मशीन, देन ड्रिलिंग मशीन, असेंबली एंड देन फाइनली देयर विल बी अ शिपिंग, ओके. अब आपके पास मान लो सेकेंड पार्ट फैमिली है, सो सेकेंड पार्ट फैमिली विल विजिट टू मिलिंग मशीन, ड्रिलिंग मशीन, ग्राइंडिंग मशीन, असेंबली स्टेशन एंड देन शिपिंग, राइट. नाउ यू हैव द थर्ड पार्ट फैमिली, उसकी रिक्वायरमेंट है से टर्निंग, मिलिंग, ड्रिलिंग, ग्राइंडिंग, असेंबली एंड देन शिपिंग. एंड फोर्थ पार्ट फैमिली, मिलिंग, टर्निंग, ड्रिलिंग, ग्राइंडिंग, असेंबली एंड देन शिपिंग, ओके. अब इस केस में पार्ट को एक्सेसिव ट्रैवल नहीं करना पड़ रहा है. आपने क्या किया, एज पर द रिक्वायरमेंट यू हैव रीअरेंज द मशीन इन टू ए सेल. द फर्स्ट सेल कंसिस्ट ऑफ टर्निंग, मिलिंग, ड्रिलिंग एंड असेंबली शॉप. द सेकेंड सेल कंसिस्ट ऑफ मिलिंग, ड्रिलिंग, ग्राइंडिंग एंड देन असेंबली शॉप. द थर्ड सेल कंसिस्ट ऑफ टर्निंग, मिलिंग, ड्रिलिंग, ग्राइंडिंग एंड देन असेंबली. एंड द फोर्थ वन कंसिस्ट ऑफ मिलिंग, टर्निंग, ड्रिलिंग, ग्राइंडिंग, असेंबली एंड फाइनली द शिपिंग, ओके. सो पार्ट नीड नॉट टू ट्रैवल द एक्सेसिव डिस्टेंस. जैसे फर्स्ट प्रोसेस होने के बाद इमीजिएटली उसके बाद में ही सेकेंड मशीन रखा होगा, उसके ऊपर सेकेंड प्रोसेस होगा. ट्रेडिशनल लेआउट में एक शॉप से उसे जाना है दूसरे शॉप में जो काफ़ी दूर है, लेकिन यहाँ पे आपने टर्निंग के बाद इमीजिएटली मिलिंग मशीन रख दिया. सो टर्निंग प्रोसेस के बाद इमीजिएटली वो पार्ट विजिट करेगा मिलिंग मशीन को. सो इट हैज़ टू ट्रैवल वेरी लेस डिस्टेंस. मिलिंग होने के बाद इमीजिएटली उसके साइड में आपने ड्रिलिंग मशीन रख दिया है, सो वो विजिट करेगा ड्रिलिंग मशीन को और फिर असेंबल होगा और फाइनली वो शिपिंग होगा, राइट. सो दिस इज़ नोन एज ए सेल. नाउ दिस इज़ योर फर्स्ट सेल, दिस इज़ द सेकेंड सेल, दिस इज़ थर्ड सेल एंड दिस वन इज़ फोर्थ सेल, ओके. सो
This is an example of group technology or cellular manufacturing where the part has to travel very less distance. This is the concept of group technology. So hope you understand the concept of group technology. Now, ways to identify the part family. So very first stage in implementing the group technology, that is nothing but formation of part family. So there are various techniques to form a part family. There are three techniques. The first one is visual inspection. Second one, part classification and coding system. And the third one is production flow analysis. So we will discuss one by one. Very first one is visual inspection. Using the best judgment to group the parts into appropriate families based on the parts or photos of the parts. So basically visual inspection process needs very experience. So aapke paas ek achha experience hai, to aap just wo pure parts aapke saamne rakhoge aur jo bhi uske designing characteristics hai, manufacturing characteristics hai, unke basis se aap alag alag family tayar kar loge. Or just by looking at the photographs also, you can classify those parts into a part family. But this method requires large experience. On the basis of your experience also, on the basis of your experience only, you can classify those parts into a part family. So just aapko parts dekhne hai, aur dekhne ke baad usse rearrange karna hai part family mein, ya fir aapko pure photographs uske dekhna hai, aur just photographs ke basis se aap uski part family tayar kar sakte ho. That method is known as visual inspection method. The second method is part classification and coding system. So identifying the similarities and differences among the parts and relating them by means of coding scheme. Okay, so part classification and coding system mein aapke paas kuch charts honge. वो पार्ट को देखना है और वो चार्ट को रेफर करते जाना है और उससे एक कोड तैयार करना है. तो जैसे आपके बहुत सारे कोड्स तैयार हो जाएंगे तो जो भी सिमिलर कोड्स आपके बनेंगे वो बन जाएगी आपकी पार्ट फैमिली. जैसे मान लो मैं 50 डिफरेंट प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ. ओके, सो मैं अलग अलग चार्ट्स रेफर करते जाऊँगा और वो चार्ट के बेसिस से मेरे कुछ कोड बन जाएंगे. मान लो मेरे 10 अलग अलग कोड्स बन गए 50 पार्ट के लिए. ओके, तो जिनके भी कोड सिमिलर आएंगे वो बनेगी एक पार्ट फैमिली. दैट इज़ नोन एज पार्ट क्लासिफिकेशन एंड कोडिंग सिस्टम. द थर्ड वन इज़ प्रोडक्शन फ्लो एनालिसिस. सो हियर यू हैव टू चेक द मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ऑफ द पार्ट. सो इन फर्स्ट टू मेथड मोस्टली इट इज़ रिलेटेड विथ द डिज़ाइन कैरेक्टरिस्टिक्स. ओके, विजुअल इंस्पेक्शन में आप क्या देखोगे, उसका ओवरऑल शेप देखोगे और उसके बेसिस से आप उसको आइडेंटिफाई कर लोगे पार्ट फैमिली में. पार्ट क्लासिफिकेशन एंड कोडिंग सिस्टम प्योरली बेस्ड ऑन इट्स डिज़ाइन कैरेक्टरिस्टिक्स. सो अलग अलग चार्ट्स आपके पास अवेलेबल होंगे, आप उसका शेप ऑब्जर्व करोगे और उसके बेसिस से आपका एक कोड जनरेट होगा. वेयर एज प्रोडक्शन फ्लो एनालिसिस रिलेटेड विथ द मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस. Now we will discuss part classification and coding system. So it identification of similarities among the parts and relating the similarities by means of numerical coding system. Okay, so aapke paas alag alag charts ready honge, wo chart ko refer karke ultimately ek code generate hoga, that is in terms of number. Jaise agar mera code generate hua hai 15100. Okay, so अलग अलग पार्ट के लिए ऐसे अलग अलग कोड्स जनरेट होंगे. जिनके भी कोड सिमिलर है वो सारे पार्ट्स आप एक फैमिली में रख सकते हो. मोस्ट टाइम कंज्यूमिंग ऑफ थ्री मेथड्स. सो दिस इज़ अ टाइम कंज्यूमिंग मेथड बिकॉज इन विजुअल इंस्पेक्शन आपको सिर्फ विजुअली देखना है एंड देन यू कैन सेग्रीगेट दोज पार्ट्स, राइट. बट इन पार्ट क्लासिफिकेशन एंड कोडिंग सिस्टम यू हैव टू रेफर फ्यू चार्ट्स एंड ऑन द बेसिस ऑफ इट यू हैव टू प्रिपेयर द कोड फॉर दैट पर्टिकुलर पार्ट. मस्ट बी कस्टमाइज फॉर ए गिवन कंपनी और इंडस्ट्री. ओके, सो इट इज़ ए कस्टमाइज मेथड. रीजन्स फॉर यूजिंग द कोडिंग स्कीम: डिजाइन द ट्रैवल, ऑटोमेटेड प्रोसेस प्लानिंग एंड मशीन सेल डिजाइन. सो ऑन द बेसिस ऑफ जनरेटेड कोड यू कैन रीअरेंज योर मशीन. दैट इज द रीजन बिहाइंड यूजिंग द कोडिंग स्कीम. Now, features of part classification and coding system. It is based on part design attribute. So mostly जो है design इसमें देखा जाता है. Part manufacturing attribute, sometime you have to follow manufacturing attributes also,
both design and manufacturing attributes. So you can use design attribute, manufacturing attributes, and design and manufacturing attributes also. Attribute is nothing but characteristics. Now part design attribute. So we will discuss design attribute and manufacturing attribute. So the part design attribute, major dimensions. So design attributes mein kya kya aayega? Wo part ke dimensions. Wo dimension dekh ke aap ek family mein use classify kar sakte ho. Then basic external shape, its external shape, its internal shape. Then length to diameter ratio. Agar koi cylindrical part hai to usse do dimensions aayenge, usse kuch length rahengi aur diameter rahengi, usse L by D ratio generate hoga. Then type of material, part function, tolerances and surface finish. These are some design attributes that has to be considered before forming the code. Then manufacturing attributes like major processes. Usme kon kon si process use ho rahi hai manufacture karne ke liye. Jaise turning, milling, drilling, grinding, welding. These are the manufacturing process. Then operation sequence. What is the sequence? Turning ke baad milling, milling ke baad drilling, drilling ke baad grinding. This is nothing but sequence. Batch size. Then annual production. Annually aap kitna tayar kar rahe ho. Manufacturing tools. Okay. कौन-कौन सी machines उसके लिए लगने वाली है जैसे lathe machine, milling machine, drilling machine, grinding machine, boring machine, broaching machine. So these are nothing but machine tools required. Then cutting tools. So single point cutting tool, multi point cutting tool, like drill bits, milling cutters. Then type of material. So these are the design attributes and manufacturing attributes. Now coding scheme structure. Okay, so after this we will discuss how to form a code for a particular part, and that structure has three different types or three different structures are there. The first structure is hierarchical structure, that is known as monocode. Interpretation of each successive digit depends on the value of preceding digit. Jaise maine iske pehle example diya tha, jaise aapka code agar generate ho raha hai 15100. सो अगर हायरार्किकल स्ट्रक्चर है मतलब उसके प्रीवियस कोड पे उसका मीनिंग डिपेंड है. सो इंटरप्रिटेशन ऑफ ईच सक्सेसिव डिजिट डिपेंड्स ऑन द वैल्यू ऑफ प्रीसीडिंग डिजिट, दैट इज नोन एज हायरार्किकल स्ट्रक्चर. ओके, जैसे एग्जांपल अपन ले सकते हैं कि अपने पेरेंट्स हैं और अपन है. सो अपना जो ओवरऑल लुक है वो डिपेंड है अपने पेरेंट्स के ऊपर, दैट इज नथिंग बट हायरार्की. Then chain type structure. Interpretation of each symbol is always the same. No dependency on previous digit. Okay, so chain type structure mein jo hai, individual wo number ka ek individual meaning hoga, aur uska meaning uske pehle number pe depend nahi hoga. That is known as chain type structure. And then mixed code structure. It is a combination of hierarchical as well as chain type structure. Now, the next method is Optis classification system. Okay, so in your syllabus, under part classification and coding system, there is Optis classification system. So Optis is nothing but a name of scientist. Optis has designed a coding scheme for classifying the parts into a part family. Okay, so one of the first published classification and coding scheme for mechanical parts. So basically, it consists of 9 basic codes. जैसे मैंने इसके पहले एग्जांपल दिया था आपको 15100, दिस इज नथिंग बट ए कोड ऑफ कोड फॉर सर्टन पार्ट फैमिली. सो ये कोड जनरेट करने के लिए ऑप्टीज नाम के साइंटिस्ट ने एक मेथड डिज़ाइन किया है जिसमें टोटल 13 डिजिट हो सकते हैं, जिसमें पहले जो 9 डिजिट्स है उसे कहेंगे बेसिक कोड, और 10 के जैसे 1 to 9 जो है वो बनेगा आपका बेसिक कोड, एंड फ्रॉम 10 to 13 वो बनेगा सेकेंडरी कोड. ओके, अब बेसिक कोड में भी जैसे बेसिक कोड में डिजिट्स आएंगे 9 अलग अलग डिजिट्स आएंगे, उसमें पहले 5 डिजिट, फर्स्ट डिजिट, सेकेंड डिजिट, थर्ड डिजिट, फोर्थ डिजिट एंड फिफ्थ डिजिट, उसे कहेंगे फॉर्म कोड. ओके, एंड इट डिपेंड्स ऑन द प्राइमरी शेप एंड डिजाइन एट्रीब्यूट्स जो कि है हायरार्किकल स्ट्रक्चर में. उसके बाद 6th लोकेशन, 7th लोकेशन, 8th लोकेशन एंड 9th लोकेशन वो होगा सप्लीमेंट्री कोड दैट डिपेंड्स ऑन द मैन्युफैक्चरिंग एट्रीब्यूट्स. ओके, देन 10th लोकेशन, 11th लोकेशन, 12th लोकेशन
and 13th location, that is your secondary code that depends on the production operation type and sequence. So basically Opti's system mein jo hai aapko total 13 code dekhne ko milenge, okay, jisme pehle 9 digit ko aap kahoge basic code, wo 9 digit mein bhi pehle 5 code ko aap kahoge form code, then 6 to 9 ko kahoge supplementary code, and from 10 to 13 aap kahoge secondary code. Okay, so mostly aapke syllabus mein jo hai aapko form code aur supplementary code likhna hai, secondary code expected nahi hai. So now these are some charts which is used for forming the form code. Okay, so aapke paas aise do charts hai, yahan pe aap dekh sakte ho. So this chart is used for forming the form code. Okay, this chart is used for forming the form code. So form code mein jaise apan ne discuss kiya iske pehle, 5 digit aapke paas honge, aur supplementary code mein aapke paas locations honge 6, 7, 8 and 9. Okay, aur form code mein jo hai aapke paas location honge 1, 2, 3, 4 and 5. Okay, so that is the difference between form code and supplementary code, right? So first location jo hai wo denote karta hai L/D ratio, that is length to diameter ratio. Agar aapka L/D ratio 0.5 hai, so first location pe number aayega 0. Agar L/D ratio jo hai wo 0.5 to 3 mein aata hai, to aap likhoge 1. Agar L/D ratio 3 hai, then you will write 2. Okay, aise aapko likhte jana hai. Agar aap jo part ke liye code bana rahe ho, agar wo rotational hai, agar wo part rotational hai, in that case code aayega 0 to 5 ke beech mein. Uske baad us wo jo code hai wo depend hai uske L/D ratio mein. Agar wo part non rotational hai, तो आपका कोड आएगा from 6 to 9. ओके, दिस यू हैव टू अंडरस्टैंड. ओके, सो सबसे पहले जो लोकेशन 1 है वो डिनोट करता है रोटेशनल पार्ट या फिर नॉन रोटेशनल पार्ट. रोटेशनल पार्ट में L/D रेशो है, L/D रेशो के अकॉर्डिंग 0 to 5 में नंबर आएगा. अगर नॉन रोटेशनल पार्ट है तो फिर ABC मतलब लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट. सो A/B लेंथ टू ब्रेड्थ, ये रेशो अगर 3 आता है देन यू विल राइट 6. लेंथ टू हाइट, दैट इज A/C, अगर 4 आता है देन यू विल राइट अगेन 6. इफ A/B इज ग्रेटर देन 3 देन 7. इफ A/B इक्वल टू 3 एंड A/C लेस देन 4 देन 8 एंड फॉर स्पेशल फीचर 9. सो दिस इज ऑल अबाउट यूअर डिजिट 1, ओके, और लोकेशन 1. Now we will understand location 2. So location 2 में आपको देखना है उसका external shape कैसे है, okay? Then location 3 उसका internal shape कैसे है. Location 4 अगर milling आप कर रहे हो, plane surface machining उसके ऊपर है, so वो किस type में है, ये denote करता है location 4. Location 5 अगर additionally उसमें कोई hole है, teeth है, कोई gears है, टीथ है माने गियर्स है, तो वो दैट विल डिसाइडेड बाय लोकेशन 5. ओके, सो फ्रॉम लोकेशन 1 टू लोकेशन 5 दीज आर यूज फॉर फॉर्मिंग द फॉर्म कोड. देन फ्रॉम लोकेशन 6 to 9, दैट इज 6, 7, 8, 9, सप्लीमेंट्री कोड विल बी डेजिग्नेटेड. सो 6 लोकेशन दैट इज रिलेटेड विथ डायमेंशन, 7 इज रिलेटेड विथ मटीरियल, 8th इज ओरिजिनल शेप ऑफ रॉ मटीरियल and 9th is about accuracy. Okay, so this is the first chart for Opti's system. Now we will discuss second chart. Sorry. So this is the second chart. So जैसे मैंने discuss किया था, second chart में और detail है. First digit में आपको ये देखना है कि वो part rotational है, मतलब cylindrical है या फिर